आउ दुईटी गेट खोलिला हीराकुद। एबे हीराकुद जल भंडार रे जलस्तर 610 फुट रही। एबे हीराकुद को प्रति सेकेंड रे 1,59,724 क्यूसेक जल प्रवेश करुथुबा बेले 67,861 क्यूसेक जल निष्कासित होछि। एसबु भितरे महानदी एबे फुलिबा आरंभ करिछि। महानदी रे बन्या जल आसिबा कारणरू मुंडुली रे एबे 8 लाख क्यूसेक जल प्रवाहित होछि। सकाळ 9टा सुधा 7,98,000 क्यूसेक जल मुंडली रे प्रवाहित होउतला। संभाव्य बन्या और जेकोसी परिस्थिति को दृष्टि रखी 15 जिला पाई मुतयन होइछन्ति टीम। एहारी मध्यरे महानदी रे छोटरू मध्यम धरणर बन्या आशंका देखा दैछि। स्थिति मुकाबिला नै एसआरसी को गुरुत्वपूर्ण बैठक होई ଯାଇଛି। 15 जिला उपरे रहिछि प्रशासन नजर। तलिया अंचल गुड़िकरे एनडीआरएफ ओड्राफ टीम मुतयन होइछन्ति। बन्या जल प्रवाहित हेले तलिया अंचल प्रवाहित हेबो। एहाकु दृष्टि रखी 7 जिल्लार जिलापालଙ୍କୁ सतर्क रहिबाकु निर्देश दिया ଯାଇଛି। एही 7 जिला हेले अनुगुल, नयागढ़, कटक, खोर्धा, पुरी, जगतसिंहपुर और केन्द्रापड़ा। एही सबु जिल्ला रे जेउठी दुर्बल नदीबंध रहिछि सतर्क रहिबाकु जिलापालଙ୍କୁ निर्देश दिया ଯାଇଛି। सेपरी 15टी जिला उपरे स्वतंत्र नजर रखा ଯାଇଛି। ब्यूरो रिपोर्ट, NNS ओडिया।